नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं लक्ष्मण रील्स ब्लॉग यूट्यूब चैनल। हम गरीब लोग कैसे वीडियो बनाते हैं, आप लोगों तक कैसे पहुंचाते हैं। आप लोग देख सकते हैं कि एक एलईडी लाइट यहाँ पे लगाए हैं हम। और दूसरा देखिए एक स्टैंड है। एक तो टूटा हुआ स्टैंड है, बहुत पहले का है, 2 साल हो गया करीब। और ये स्टैंड फ़िलहाल में मंगवाए हैं, जो कि एलईडी लाइट के साथ में आया है स्टैंड। और यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा चार्जिंग बोर्ड यहाँ पर रहता है और यहाँ पे ब्लूटूथ रहता है। और एक लाइट यहाँ पे हम लगा करके रखे हैं, जो कि ये रूम का मतलब बोर्ड है। और इस तरह से मेरा देखिए कनेक्शन यहाँ पे किया हुआ है। इस तरह से यहाँ भी एक लाइट लगाते हैं, तब जा कर के हम लोग कहीं वीडियो शूट करते हैं। और वो देख सकते हैं कि ग्रीन ग्रीन पर्दा हम लोग लगाए थे, ताकि वीडियो का क्वालिटी अच्छा से आ सके। लेकिन हम लोग के पास सुविधा तो है, लेकिन मुझे हमेशा ये पछतावा होता है कि अच्छा खासा मोबाइल नहीं है, इसलिए मोबाइल की वजह से बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। आप लोगों को क्वालिटी बढ़िया वीडियो नहीं हम भेज पा रहे हैं, और ना ही हमारे व्यूज मिल रहा है। तो आप लोग प्लीज़ हमारी मजबूरी को समझें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारी वीडियो को देखें, ताकि हम लोग अच्छा खासा मोबाइल ले सकें। और कमेंट में आप लोग ये बताएं कि हम लोग मतलब वीडियो बनाने के लायक हैं कि नहीं हैं। और अभी तक आप लोग ने कमेंट में कभी नहीं बताया कि हम लोग कैसे लगते हैं हस्बैंड वाइफ। और इस तरह से थोड़ा मोड़ा रोमांस वीडियो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। पर अभी थोड़ा हम लोग प्रॉब्लम में है, क्योंकि हमारे चैनल पे स्ट्राइक आया हुआ है, इसलिए रोमांस वीडियो तो नहीं डाल पा रहे हैं। लेकिन बहुत जल्द आप लोग अगर हम लोगों को साथ दें तो बहुत जल्द हम लोगों का रोमांस वीडियो फिर से आना लगेगा। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखें और चैनल को नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो ये निशा देख सकती हैं कि ये ब्लू एंड ब्लैक एंड नीला कलर की 3 कलर की मतलब मैचिंग वाली साड़ी है, जो कि निशा इस तरह से अपने पंजों को घुमा रही है। क्या करे, कहाँ जाए। हाँ? तो इसका फाइनली लुक देख सकते हैं, इस तरह से ये घूम रही है। तो ज़रूर आप लोग को मन में कुछ ख्याल आ रहा होगा, तो ख्याल आने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताएं कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगता है, हम लोग किस तरह से वीडियो बनाएं, ताकि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को देखेंगे और पसंद करेंगे। कमेंट में आप लोग पक्का बताइएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये तैयार हुई थी। तैयार क्या है दोस्तों, नॉर्मल है। नॉर्मल कुछ भी नहीं, कोई मेकअप नहीं, कुछ भी नहीं यार। हम लोग गरीब आदमी कहाँ से मेकअप कर पाएंगे, हम लोग के पास उतना सुविधा नहीं होता है। 10 रुपए की क्रीम, 10 रुपए का पाउडर, 30 रुपए की लिपस्टिक, बस 60 बस रुपए में काम खत्म। इतना 60-70 रुपया में काम ख़त्म हो जाता है। खत्म। और यहाँ पे हम लोग अभी बहुत अपने प्रॉब्लम की वजह से मशहूर हुए हैं गांव में। गांव में हम लोगों का ही चर्चा है, या चर्चा वीडियो को हो, या चर्चा कर्ज के मामले में हो, या समूह लोन के मामले में हो। इस तरह से हम लोग जूझ रहे हैं अभी। तो आप लोगों का सपोर्ट, आप लोगों का प्यार, आप लोगों का आशीर्वाद बहुत ज़्यादा चाहिए। तो प्लीज़ सपोर्ट आप लोग कीजिए, हम लोग यही आप लोग से कामना करते हैं। ऑडियंस हमारे लिए भगवान होते हैं। और ऐसी बात है कि वीडियो बनाने पे 10 लोग अच्छा भी बोलते हैं, 10 लोग ख़राब भी बोलते हैं, और 10 लोग का गंदा कमेंट भी आता है। पर अभी तक हम लोगों को चैनल पे उतना सामने से रह के बोलते, अभी आके इधर बोलो तो हाँ हाँ, हम उधर आ जाएंगे तो इधर कौन पकड़ेगा। नीचे रह के। नीचे में नहीं आएगा। तो यही गाइस है, हम लोगों का प्रॉब्लम क्या कर सकते हैं। बाकी जितना है उतना समेट रहा है। बाकी आप लोग खाली सपोर्ट कर दीजिए, तो हम लोग शायद थोड़ा अच्छे बन जाए, बेहतर बन जाए। ज़्यादा बनना नहीं है, बस थोड़ा सा बेहतर बनना है इससे, ताकि लोग जो अफवाह उड़ाते हैं, जो परेशान करते हैं, बस उन्हीं लोग से थोड़ा बेहतर बनना चाहते हैं। तो और आप लोग को बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था साड़ी पहनने के लिए कि आज फिर साड़ी पहनी है, तो आज फिर हमने साड़ी पहना है। और ख़ास जो भी है, अच्छा है या नया है या पुराना है,
फिर भी जो भी है अच्छा है। और हमको अच्छा लगता है साड़ी पहनना, अच्छा लगता है। ज़्यादातर ये साड़ी ही पहनती है, पर यहाँ बाहर में जब से हम लोग जब आए से हैं तब बाहर से में आया है तब से साड़ी उतना नहीं यूज़ करते हैं, नहीं तो घर पे रहने के बाद सबसे ज़्यादा साड़ी ही पहनते, चाहे गर्मी हो चाहे बरसात हो चाहे ठंडी हो, साड़ी ही साड़ी। और बाकी कुछ नहीं पहनते हैं, चाहे दिन भर में क्यों ना हमको 4 साड़ी बदलना पड़ जाए, साड़ी ही पहनते हैं। लेकिन जब से बाहर आए हैं तब से साड़ी नहीं पहनते हैं उतना, सूट कुर्ती यही सब लेगिंग्स पहनते हैं। और 2-4 वही घर से जो साड़ी लाए थे वही सब साड़ी है, बाकी यहाँ आने के बाद साड़ी नहीं लिए हैं। तो यही है, जो भी अच्छा लगे चाहे ख़राब लगे आप लोग कमेंट करके बताइएगा। तो फिलहाल दोस्तों मैं हूँ लक्ष्मण, और लक्ष्मण रील्स और ब्लॉग ये चैनल का नाम है। तो प्रोराइटर बोलिए या मालिक बोलिए, चाहे जो भी, हम लोग हस्बैंड वाइफ हैं और हम लोग झारखंड से बिलोंग करते हैं। आप लोग कमेंट में सिर्फ लाइव में सिर्फ एक ही सवाल पूछते हैं कि कहाँ से हैं कहाँ से हैं। तो आज हम फाइनली आप लोगों को बता रहे हैं कि हम लोग झारखंड से हैं। पर अभी और इसमें से आप लोग में से कोई बहुत लोग ऐसे जानते होंगे जो कि हम लोग कौन सा ज़िला से रहने वाले हैं। तो धीरे धीरे सब पता चल जाएगा, क्योंकि हम लोग अगले महीने में घर जाने वाले हैं। तो आई होप ये वीडियो बहुत पसंद आएगा आप लोगों को। तो देख सकते हैं हम लोग हस्बैंड वाइफ हैं, पति पत्नी हैं। हम लोग बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने की वजह से डिसीजन यही लिए हैं कि हम लोग वीडियो बनाएंगे यूट्यूब पे, और आपका सपोर्ट चाहिए और आप लोग सपोर्ट कीजिए। मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ, रिक्वेस्ट करता हूँ, और हमेशा करते आया हूँ। तो इस तरह से आप लोगों को वीडियो 27 कितना 3 या शायद 27 जून तक मेरा चैनल से स्ट्राइक हट जाएगा। तो आप लोगों को प्यार भरा नमस्कार, और ये रोमांस और हस्बैंड वाइफ मस्ती वीडियो ब्लॉग मिलेगा आप लोगों को देखने के लिए। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से नेक्स्ट वीडियो में कल हम लोग वापस मिलेंगे। कुछ कहना चाहती है? हम यही बोलना चाहते हैं कि हमारी वीडियो को सबसे ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, आप लोग लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और जो भी माइंड में चल रहा होगा वो भी आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और हम लोग को तो लोग जीना हराम कर ही दिए हैं, बस आप लोग नहीं कीजिएगा, आप लोग सपोर्ट कर दीजिए हम लोगों को। बस हम यही कहना चाहते हैं, क्योंकि जो आदमी जैसा दिखता है वैसे होता नहीं है।